मैं पाकिस्तान का प्रीमियम फास्ट बॉलर हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। आई एम अ प्रीमियम फास्ट बॉलर ऑफ पाकिस्तान। आई एम अ प्रॉपर ऑलराउंडर। दावे सुन लो इस बंदे के, परफॉर्मेंस देख लो इस बंदे की। एक टके की परफॉर्मेंस नहीं है इसकी। इसको कोई बॉलिंग नहीं करवानी आती। अबे साले, ये एक टके का बॉलर नहीं है। इसने जोर लगाना है। अगर इन स्विंगर हो गया तो हो गया अल्लाह तवक्कल, आउट स्विंगर हो गया तो हो गया अल्लाह तवक्कल। इसको कोई स्किल्स नहीं आती, इसको बॉल नहीं करनी आती। अगर इसको करनी आती होती बॉल तो अगर आज इसको 2 सिक्स पड़े थे तो ये इन स्विंगर मारता। इसने इन स्विंगर नहीं मारा, ये आउट स्विंगर खुद ही हो रहा था। ये नहीं था कर रहा, बॉल फेंकी ठीक है बाहर जा रही है, उसने उठा के बाहर फेंक दिया। तो रुको जरा, सबर करो। ये बंदा कितने सालों से पाकिस्तान को अकेला मैच हरवाते आ रहा है। हारिस रऊफ, शहनशाह अफरीदी, शादाब खान, ये तीनों बंदे मैच हरवाते आ रहे हैं। और नाम लगता था बाबर आजम का। जी बाबर आजम ने मैच हरवा दिया। बाबर आजम तुम लोगों को रन करके देता था, नीचे से तुम्हारे पास हार्ड हिटर कोई नहीं, तो मुद्दा पड़ गया बाबर आजम पे। वो आउट हुआ बाबर आजम, नीचे से लाइनें लग गई। ठीक है, अभी जो हार्ड हिटर खिलाए भी हैं उनका भी अल्लाह ही हाफिज़ है, पता नहीं कौन से हार्ड हिटर खिला लिए हमने। वो मोहम्मद हारिस है, उसको बिल्कुल अकल नहीं है। उसके भी बयान सुन ले। जब जी मेरा दिमाग घूम जाता है फिर नहीं मैं देखता सामने रबाडा है या सामने डेल स्टेन है। तुम्हारे अंदर दिमाग है? अगर दिमाग होता तो जिस मैच में 90 पे सारी टीम आउट हुई है तो उस तरह की बैटिंग ना तुम करते। इतनी बाउंसी विकेट है और बॉल इतना हिल रहा है, तुम बॉल बैट घुमाई जा रहे हो। 2-3 ओवर सबर कर लो, 15-20 रन बन जाएंगे 3 ओवर में, कोई मसला नहीं। विकेट पास होगा तो आगे रन खुद बन जाएंगे। वो सारा मैच खराब कर दिया। जो आ रहा है घुमा रहा है, जो आ रहा है घुमा रहा है। कौन है ये लोग, कहां से आते हैं? आज के मैच में भी यही हो रहा था। हसन नवाज को देख लें, कौन सा ये आपने यंग टैलेंट डाल लिया। ये यंग टैलेंट है। पाकिस्तान की क्रिकेट में आपको बता रहा हूँ खत्म हो चुकी है। पाकिस्तान क्रिकेट का हाल हॉकी वाला होना है, किसी बंदे ने नहीं देखना इनको। ये जो हारिस रऊफ साहब आप बयान दे रहे हैं ना कि पाकिस्तान के लोग इंतजार करते हैं कि पाकिस्तान क्रिकेट टीम हार जाए, पागल बैठे हुए हैं लोग कि सुबह अपना 6 बजे 7 बजे उठ के मैच देख रहे हैं और इसलिए देख रहे हैं कि पाकिस्तान हार जाए। शर्म नहीं आती तुम लोगों को? परफॉर्मेंस देनी नहीं है और जो मुंह में आना बकवास कर देनी है। इस तरह की परफॉर्मेंस देती हैं टीमें। सारी दुनिया तुम लोगों को ट्रोल कर रही है, तुम लोगों को तो शर्म आती नहीं। हम इधर बैठे तुम लोगों को सपोर्ट करते हैं तो लोग हमें बातें करते हैं कि ये टीम है तुम लोगों की। मोहल्ला क्रिकेट खेलते हो तुम लोग, इस तरह की क्रिकेट खेलते हैं। वो इंडिया वालों ने जीना हराम किया हुआ तुम लोगों का और सारे पाकिस्तान का, और तुम लोगों को शर्म आ ही नहीं रही कि न्यूजीलैंड की टीम से हारी जा रहे हो। ये वही न्यूजीलैंड है जिसके खिलाफ इमरान खान खेलता नहीं था, कि वो कहता था कि मैं इसको टीम ही नहीं समझता, मैं क्यों खेलूं न्यूजीलैंड के खिलाफ, ये कोई टीम है? तो ये वही टीम जो हमें जीतने नहीं दे रही है। अब न्यूजीलैंड की टीम 60-60 मीटर की बाउंड्री है न्यूजीलैंड की ग्राउंड में और छक्का नहीं लगता तुम लोगों से। मुश्किल से बाउंड्री रो पार होती है, मुश्किल से, साथ ही गिरता है। और वो तुम लोगों को जो आज उन्होंने सिक्सेस मारे हैं 100 मीटर के, 103 मीटर का, इससे नीचे कोई सिक्स नहीं पड़ा तुम लोगों को। ये जो तुम प्रीमियम फास्ट बॉलर बने फिर रहे हो ना, उठा के बाहर फेंका उन्होंने, सड़क पे फेंके हैं सिक्स तुम्हें। मैं पाकिस्तान का प्रीमियम फास्ट बॉलर हूँ। क्या बोला तूने? मैं पाकिस्तान का प्रीमियम फास्ट बॉलर हूँ। चल। जहादाद खान साहब हैं, वो 3 छक्के खा रहे हैं। मोहम्मद अली है, वो 3 सिक्स खा रहा है 1 ओवर में। शहनशाह अफरीदी है जी, वो 4 सिक्स खा रहा है। वो ज्यादा बड़ा बॉलर है ना, ज्यादा एक्सपीरियंस बॉलर, वो 4 खाएगा, वो क्यों कम खाए? तो इस तरह मैच जीता जाना है। मतलब पाकिस्तान क्रिकेट का फ्यूचर ही कोई नहीं। ये जो फ्यूचर डाला हुआ उसका पहले बेड़ा गर्क है, पता नहीं कौन सा फ्यूचर डाल लिया। इज्जत के साथ बाबर आजम को टीम में 1 डाउन पे खिलाते जाओ। नीचे जो लड़के हैं या इनको कुछ सिखाओ, कोचिज पता नहीं क्या कर रहे हैं उधर, कि हर बाल घुमाने वाली नहीं होती, हर बाल पे सिक्स नहीं लगता। चूज करनी है तुम लोगों ने बाल, मैच बनाना है। सिंगल डबल भी मैच के अंदर होती हैं, बाउंड्रीज होती हैं, फोर्स भी लगते हैं, सिर्फ सिक्स नहीं लगते कि मैंने ग्राउंड से बाहर फेंक देनी है। फेंकी तुम लोगों से जाती नहीं, बाल बैट पे आती नहीं, बस घुमाई जाना है। कुछ स्ट्रेटजी के साथ उतरो मैदान में। पता नहीं कौन से कोचेस बैठ गए हैं। मोहम्मद यूसुफ इतना एक्सपीरियंस बंदा है, पता नहीं क्या कर रहा है, टीम को क्या सिखा रहा है। इनको बताओ मैच बना के पहले फिर हिटें लगानी है। इस तरह नहीं जिसने जाना कि घुमा देना ऐसे तो नहीं होता है। आज तो चलो 135 रन बन गए थे, डिफेंड होने चाहिए थे, क्यों नहीं डिफेंड हुए? ये एक्सपीरियंस बॉलर हमारे खेल रहे हैं, क्या किया इन्होंने? मस्त जोक मारा रे, ये हंस रहे हलकट हंस। हारिस रऊफ साहब, शहनशाह अफरीदी साहब, जहादाद खान, मोहम्मद अली, 4 फास्ट बॉलर न्यूजीलैंड के अंदर खेल रहे हैं।
और डिफेंड नहीं कर पा रहे टोटल, और शदाब ओवर नहीं करने आ रहा। हर बंदे को अपनी अपनी पड़ी है कि मैच ते हार ही जाना है तो मेरी जगह ना किते जाती रहे। एफर्ट करने के लिए कोई बंदा तैयार ही नहीं है कि मैं ओवर करता हूं, मैं विकेट लेता हूं, मुझे बॉल दो। कैप्टन उसे कह रहा है, तरले ले रहा है उसके, एक ही ओवर कर ला। एक ओवर करवाने आया जब मैच खत्म हो चुका था, मैच खत्म हो चुका था तब आया कि मेरे पे मुद्दा ना डाल जाए। हर बंदा तो इधर अपनी जगह के लिए खेल रहा है, टीम के लिए कोई खेल ही नहीं रहा। पाकिस्तान के लिए कोई बंदा नहीं खेल रहा, यूनिटी नहीं है टीम के अंदर। कैसे जीतेगी टीम? इस तरह टीमें जीतती हैं। इंडिया से सीखो कुछ, वो क्रिकेट खेलते हैं। विराट कोहली अगर परफॉर्मेंस देता है तो विराट कोहली अकेला मैच जितवाता है। उस दिन विराट कोहली आउट हो गया था, फाइनल जीता है ना इंडिया ने। नीचे से हर बंदा जो आ रहा था जिम्मेदारी के साथ खेल रहा था। श्रेयस अय्यर आया, जिम्मेदारी के साथ खेला। पांड्या आया, जिम्मेदारी के साथ खेला। केएल राहुल आया, जिम्मेदारी के साथ खेला। नीचे से जितवाया उन्होंने मैच, सिर्फ कोहली ने नहीं जितवाया। तो तुम कहते हो कि बाबर जी आउट हो गया तो बाबर अकेले ने मैच जितवाना, सारे मैच वो अकेला जितवाएगा? कितने मैच जितवाए हैं उसने तुम लोगों को, फिर उसको ट्रोल करते हो तुम लोग। उसको वन डाउन पे खिलाते जाओ और नीचे अपनी टीम सेट करो, हार्ड हिटर रखो और एक प्लान के साथ उतरा करो, जिस तरह क्रिकेट खेली जाती है। टुल्ले वाली क्रिकेट नहीं खेली जाती कि टुल्ले लगाने हैं हमने। कोई शर्म कर लो।